So let's start with the scope of e-business, out of which we had already discussed B2B commerce, B2C commerce, intra-B commerce. We were discussing yesterday. So intra-B commerce mein kaun-kaun si transactions? Kya hota hai intra-B commerce? I had explained. Transactions taking place within the different departments of the organization or firm using internet. Okay? So there are different departments in the firm, say production department, finance department, marketing department, human resource department. So aapas mein jab wo internet ka istemal karke interactions karte hain, wo intra bhi transactions hoti hain. Okay? So bete, there is one network called as virtual private network. Have you heard of it? VPN technology is there. Virtual private network. This enables the employees to work from home. They don't need to come to office. Office goes to them. So you have witnessed, all of you have witnessed. We are also employees. We worked from home for a long time. Yes, we taught you people from home only. So that network which enables you to work from home is known as virtual private network. So let's see what are the transactions which are covered in intra-B transactions. These are, say, interaction between different departments of the firm. Like I gave you an example that marketing department wants the change in the design of the product, and he interacts with the production department regarding it. Production department needs funds for making change in the design of the product, and he interacts with the finance department. So this is intra-B commerce. Then communication of important information throughout the organization. कोई भी एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट करनी है थ्रू आउट द ऑर्गेनाइजेशन. इट कुड बी रिलेटेड टू से चेंज इन द वर्किंग आवर्स. इट कुड बी रिलेटेड टू अ न्यू प्रोजेक्ट. इट कुड बी रिलेटेड टू एनी न्यू प्लानिंग पॉलिसी, न्यू रूल. ठीक है, द ऑर्गेनाइजेशन वॉन्ट्स टू कन्वे इट टू एवरी एम्प्लॉई, एवरी मेंबर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. सो दिस कैन अगेन बी डन थ्रू इंट्रा-B ट्रांजेक्शन, और दिस ट्रांजेक्शन इज कवर्ड अंडर intra-B commerce. What kind of transaction? Communication. Okay? Communication of important information throughout the entire organization. Then bete, reporting by the employees to their managers. I am a supervisor. I am to report daily to the manager ke mere ko jitna target mila tha wo maine complete kiya hai ya nahi, ya mere under jitne bhi employees hain are they working well, koi problem to nahi create kar raha. So this reporting I have to give daily, right? So using internet, this reporting can be done from the employees to the management. Think of the firms which are quite large in size, bete. Jo bahut badi badi firms hoti hain, to unke case mein different levels of management hote hain, aur har level of management ka ek dusre ke sath interact karna possible nahi hota. Abhi main aapko samjha rahi hu ke supervisor hai, supervisor वर्कर के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में है, सुपरवाइजर ने मैनेजर को रिपोर्ट करना है, तो आप ये भी कह सकते हो इसमें क्या मैम, डेली रिपोर्ट लिख के भी तो दे सकता है, इसमें इंटरनेट कहाँ से आ गया. सो बेटे, जो मैनेजर्स हैं दे आर नॉट टच इन टच विद ऑल दी सुपरवाइजर्स. ठीक है, सो दे हैव यू नो देयर ऑर्गेनाइजेशन इज क्वाइट वास्ट, सो दे आर बिजी विद वेरियस वर्क्स. सो आजकल हर एक कोई एक्चुअली इंटरनेट हेल्पफुल क्यों है, क्योंकि हमारी लाइफ बहुत बिजी है, तो हमारे पास टाइम नहीं है कि हम बैंक में जाके पैसे विदड्रॉ करवाएं, हमारे पास टाइम नहीं है कि हम अपना कोई जो डेटा है, कोटेशन है, वो एक फॉर्म में जाके देके आए. ठीक है, तो इसीलिए इंटरनेट हेल्पफुल है आजकल, कि आपको सब कुछ एट द क्लिक ऑफ द माउस चला जाता है और आपके सिस्टम में आ जाता है. ठीक है, देन रिपोर्टिंग बाय द एम्प्लॉइज टू द मैनेजर इन्वॉल्व्स द यूज ऑफ इंटरनेट. देन इवन रिक्रूटमेंट, selection and training of employees, it is a part of intra-B commerce. These days employees are being recruited
selected and trained making use of internet. Gone are the days when interviews would be conducted in person, especially in these organizations. Software companies jo hoti hain wo generally apne employees ko telephonically ya through internet video conferencing pe interview karke hire kar leti hain unko. ठीक है, अगर आप चलो अभी ये जो प्लस टू पास आउट हुई है अब इनको एंट्रेंस देने डिफरेंट यूनिवर्सिटीज या कॉलेजेस के लिए, तो कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसी होती हैं जो रिप्यूटेड यूनिवर्सिटीज होती हैं, वो इंटरव्यू एक तो टेस्ट लेती हैं, एक तो आपका कट ऑफ देखती हैं बोर्ड मार्क्स का, फिर प्लस एक टेस्ट कंडक्ट करती है एंट्रेंस टेस्ट और फिर इंटरव्यू भी लेती हैं, तो उन तीनों के बेसिस पर आपको सिलेक्ट करती हैं। तो ये जो इंटरव्यू अब इनकी होगी कैसे होगी, कैसे होगी, जूम पे या वेबएक्स पे, है ना, यानी इंटरनेट के इस्तेमाल से। क्लियर? सो इसी तरह ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो रिक्रूटमेंट सिलेक्शन और ट्रेनिंग जो है अपने इंप्लॉइज की वो यूजिंग इंटरनेट करती हैं। क्लियर? नाउ कमिंग टू द लास्ट टाइप, लास्ट स्कोप ऑफ ई बिजनेस where both the parties involved are customers, C2C commerce. ठीक है, so it is clear from the name itself, C2C commerce, and this both the parties involved are customers. ठीक है, C2C commerce में जो दोनों parties involved हैं electronic transactions में वो customers होती हैं, तभी इनको हम C2C transactions या C2C commerce कहते हैं। ठीक है, तो कोई भी एक जैसे कि OLX है, 99acres.com है, OLX सबने सुना होता है, eBay है, सुना हुआ है, तो इसमें क्या होता है, I have a old furniture at my home, I no longer want to use it, I want to replace it with a new one, but where would I throw my old furniture? So I do not have time to go to the furniture market and ask the person, are you ready to buy my furniture? So what did I do? I just click the pictures of my furniture. I put it on OLX or eBay, right? So because online platforms, they are large. अगर मैं let's say market में जाती हूँ, पहले मैं एक shopkeeper के पास जाऊँगी, भाई आपने ये furniture लेना, वो कहता देख के ही पता चलेगा। ठीक है, let's say मैं truck में डाल के लेगी, उसको दिखाया, वो कहता नहीं इसकी demand हमारे पास नहीं है, फिर मैं क्या करूँगी, I will go to the sorry another seller, right? So it involves lot of inconvenience to me. So on the other hand, if I put the pics on the any online platform, say OLX.com or eBay.com, large number of customers are able to see it, and any of them may be demanding it. Any of you might be looking for a furniture which is in good condition. आपको टेम्परेरीली चाहिए, आपने किराए का घर लिया है तो आप ज्यादा पैसे खर्चने को तैयार नहीं हो, तो आपने माइंड बनाया आप क्या सेकेंड हैंड फर्नीचर अपने घर में रख लोगे। सो आपने मेरी पोस्ट देखी, यू लाइक्ड इट, यू मेड अ डील विद मी। ठीक है, हियर आई एम द कस्टमर, यू आर ऑल्सो द कस्टमर, आई एम नॉट द सेलर, यू नो मैं कोई मेकर नहीं हूँ फर्नीचर की, मैं डील नहीं करती हूँ, मेरे पास कोई भी पुरानी चीज थी उसको मैंने बेचना है, सो बेसिकली आई एम द कस्टमर, you are also the customer. ठीक है, so where both the parties involved are customers, so this type of commerce is known as C2C commerce. ठीक है, तो इसमें बच्चे basically ये क्या है, it is a market for old goods, second hand goods. आपको पुरानी books खरीदनी है, furniture खरीदना है, electronics खरीदने हैं, even car खरीदनी है। ठीक है, a cardekho.com करके भी एक site है, तो आपको कार लेनी है या कार बेचनी है, इन एनी केस यू कैन गो फॉर इट, इवन दे कम अगर आपको लेट्स से कार सेल ऑफ करनी है, सो व्हाट डू दे डू, कार देखो का वो इंटरमीडिएरी है, कार देखो डॉट कॉम ऐप जो है इट इज एन इंटरमीडिएरी, मेरी कार है मैंने आप में से किसी को भी बेचनी है, मैंने वो उसको कार देखो डॉट कॉम पे अपने आप को रजिस्टर करवाया, दे विल सेंड देयर पर्सन, सर्वेयर भेजेंगे, सर्वेयर आपकी कार की वैल्यू लगाएगा। ठीक है, तो और फिर उस वैल्यू की अगर अगर आपको लगता है कि हाँ इतनी वैल्यू ठीक है आपकी कार की, इतने में आप बेचने को तैयार हो, वो पिक्स ले जाएगा
और उसको पोस्ट कर देगा, ठीक है। तो इनमें आप में से जो भी इंटरेस्टेड है वो कॉन्टेक्ट कर लेगा कारदेखो.com के साथ, ठीक है। इस तरह से क्या हुआ, हो सकता है इससे फ्रॉड के चांसेस कम हो गए जब इंटरमीडिएरी आ गया, क्योंकि मैंने अपनी कार की वैल्यू, मैंने कहा बहुत अच्छी कंडीशन में है जी, कभी इसका एक्सीडेंट नहीं हुआ, ऐसी कंडीशन है, कोई डेंट नहीं है, मैंने अच्छी अच्छी पिक्चर्स उसकी फिल्टर लगा के अपनी कार की फोटोज भेज दी और फोटोज देख के आपने खरीद ली। जब आप लेके आए तो आपने देखा इंजन बैठा हुआ है, हाँ सर्विसिंग नहीं हुई, एसी नहीं चलता है। सो इसीलिए जब इंटरमीडिएरी इन्वॉल्व होता है तो आप इस फ्रॉड से बच जाते हैं, ठीक है। समटाइम्स कुछ जो साइट्स हैं वो डायरेक्ट पेमेंट भी करवा देती हैं, और कुछ साइट्स जो हैं पेपॉल मैकेनिज्म है, पेपॉल इसमें क्या होता है, ये ए और बी दो पार्टीज हैं, इसने सेल ऑफ करना है अपना गुड्स, इसने खरीदना है। अब इसको डर है कि ये ना मैं पेमेंट कर दूं और ये गुड्स ना भेजे, या गुड्स अच्छी कंडीशन के ना आए मेरे पास, फोटो गलत डाली हो, इसको क्या डर है, गुड्स इस तक पहुंच गए पेमेंट ना मिले, ठीक है। तो क्या होता है, ये जो बी है ये पेमेंट कर देगा पेपॉल को, राइट, ये होल्ड करके रख लेगा, ये कहता है मेरे पास तेरी पेमेंट आ गई है लेकिन मैंने होल्ड करके रखी है, मैं तभी आगे ए को दूंगा जब तेरे पास गुड्स आ जाएंगे और तेरी तसल्ली हो जाएगी, ठीक है। सो ही वुड बी सेंडिंग द गुड्स टू बी, बी के पास आ गए, उसने देख लिया एवरीथिंग इज फाइनलाइज्ड, देन ही मेड टोल्ड पेपॉल दैट यस आई हैव गॉट द रिसीव्ड, आई हैव रिसीव्ड द गुड्स इन राइट कंडीशन, नाउ यू कैन रिलीज द पेमेंट। सो दे विल बी रिलीजिंग द पेमेंट टू ए। बीच में कुछ कमीशन होती है ऑफ कोर्स, ठीक है, उसके बिना तो बिजनेस चलता नहीं ना बेटे, हर एक ने कुछ अर्निंग करनी है, तो इससे भी कमीशन लेगा, इससे भी कमीशन लेगा, जो भी साइट पे आप कर रहे हैं, क्लियर। सो सी टू सी ट्रांजेक्शन्स हो गई। देन बेटे सी टू सी एरिया का एक और एप्लीकेशन है, दिस इज फॉर्मेशन ऑफ कंज्यूमर फोरम्स। कंज्यूमर्स जो हैं वो अपना फोरम बना सकते हैं। ऐसा जनरली कब होता है, क्योंकि आजकल ऑनलाइन फ्रॉड्स भी बहुत ज्यादा होते हैं, और इवन ऑनलाइन भी नहीं, आपने कोई भी एक ब्रांड का प्रोडक्ट खरीदा, यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद दैट, ठीक है, यू आर एन अग्रीव्ड कस्टमर, आपने बार बार कॉल की, आपको कोई रिप्लाई नहीं मिला, आफ्टर सेल सर्विसेज नहीं मिली, तो आपकी बहुत नाराजगी है उस फॉर्म से। सो व्हाट यू डिड, यू पुट योर कंप्लेंट और यू पुट योर ओपिनियन ऑन द इंटरनेट, इंटरनेट इज एन ओपन स्पेस, एवरीबडी इज गोना सी यू, और यू मेड अ फोरम, आपने एक लाइन डाल दी इंटरनेट में लिख के, आजकल आपने देखा होगा फेसबुक पे या नोटिस बोर्ड भी है एक प्लेटफॉर्म, पता है आपको, तो वहां पे आपने डाल दिया कि भी सी आई परचेज्ड द प्रोडक्ट ऑफ दिस ब्रांड and I was not at all satisfied, the product started working after a few days, in spite of repeated complaints, no response I got from the customer care center, has anyone of you suffered the same, so many of you will be writing in comments, yes it happened with me, so you made one forum, aapne ek forum bana liya, matlab similar type of jo consumers hain, jo aggrieved customers hain, unhone ek फॉरम बना लिया। सो ये वाली जो ट्रांजेक्शन है या इवेंट है, दिस इज अगेन सी टू सी कॉमर्स, क्योंकि यहां पे दोनों पार्टीज कौन सी हैं, कस्टमर। सो इससे क्या फायदा होगा, से कल को फ्यूचर में को आप उस प्रोडक्ट, उस ब्रांड का प्रोडक्ट लेने में हिचकिचाओगे, ठीक है। और कई बार ऐसा भी हो जाता है बेटे, फ्रॉड वेबसाइट्स बन जाती हैं। आई माई सेल्फ हैव बीन विक्टिम ऑफ दिस। देयर वाज वन फेसबुक में एक वेबसाइट आई कि उन्होंने टाइटन की वॉच दिखाई कि ये 9000 की वॉच है, वी आर सेलिंग इट फॉर 1000 रुपीज। आई पेड 1000 रुपीज एंड द वॉच विच केम वॉज नॉट इवन वर्थ 50 रुपीज, ठीक है, वो प्लास्टिक के स्ट्रैप वाली जो वॉच होती है ना। नाउ आई हैव, अब उसके बाद वो क्या हुआ, मैंने कहा अच्छा मैं देखती हूँ वेबसाइट, वो गायब,
वो क्या करते हैं, कम टाइम पीरियड के लिए वो वेबसाइट बनाते हैं। तो जब उनके पास 20,000 भी इकट्ठे हो गए तो उन्होंने तो कुछ लगाया नहीं ना अपना, तो वो अपनी वेबसाइट उसमें विदड्रॉ कर लेते हैं, या फिर नए नाम से आ जाते हैं, या कोई नए प्रोडक्ट, उन्होंने क्या करना, फोटोज ही दिखानी ना आपको अट्रैक्टिव, राइट। सो फॉर यू पीपल ऑल्सो, एक तो जब आपको ऐसा लगे कि इतना हैवी डिस्काउंट दे रहा आपको कस्टमर सेलर, ठीक है, पिक्चर्स बहुत ब्यूटीफुल दिखा रहा है और रेफरेंस पिक्स हैं, कैसे आपने अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, सबसे पहले देखो रियल प्रोडक्ट की पिक्स हैं या रेफरेंस पिक्स हैं, गेटिंग माय पॉइंट, रेफरेंस पिक्स, और समझ गए कि नहीं। सपोज कोई ड्रेस है, मॉडल को पहनाई दिखा दी, मूवी स्टार को पहनाई दिखा दी, उसकी मूवी की दिखा दी, है ना, वो रेफरेंस पिक है। खुद की बनाई हुई है तो यहाँ हैंगर में टंगी होगी या कोई दूसरे मॉडल ने डाली होगी, तो अगर रेफरेंस पिक है और आपको डिस्काउंट 80-90% ऑफर कर रहे हैं, और वेबसाइट का नाम आपने कभी नहीं सुना, हाँ अगर ऐसी साइट्स हैं, अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, दिस इज अनदर इशू, लेकिन कोई नई वेबसाइट आ रही है जिसको आपने कभी सुना नहीं है और जिसकी बार बार एड्स पॉपअप हो रही है, और उनमें कभी आपने परचेजिंग नहीं करनी। कई बार हम सोचते हैं अच्छा इतना अच्छा प्रोडक्ट है, 200 रुपए का दे रहा है, चलो देके देख लेते क्या आता है, वो प्रोडक्ट ही नहीं आएगा बेटे। दूसरी बात, अगर आप और सीओडी नहीं एक्सेप्ट करते, इफ द वेबसाइट इज नॉट एक्सेप्टिंग सीओडी इवन देन इट इज अ क्वेश्चन मार्क ऑन देयर ऑथेंटिसिटी, ठीक है। तो कई बार आप कहते हो चलो 200 रुपए ही है, देके देख लेते हैं, तो बेटे आपको सिर्फ 200 रुपए का लॉस नहीं हो रहा, आपकी जो कार्ड की सारी इंफॉर्मेशन है ना वो भी जा रही है, तो कई बार वो हैकिंग भी कर लेते हैं ऐसी साइट्स। सो ऑलवेज बी कॉशियस, ठीक है। सो वी वर टॉकिंग अबाउट C2C कॉमर्स, तो जब फॉर्म कंज्यूमर्स फॉरम बन जाते हैं तो उसे बाकी कस्टमर्स ये सीख लेते हैं कि हमने इस ब्रांड का प्रोडक्ट नहीं खरीदना या इस वेबसाइट के साथ हमने बिजनेस नहीं करना, ठीक है। सो यहां तक बेटे किसी को कोई डाउट? ओके, शैल वी मूव फर्दर। बेनिफिट्स ऑफ ई कॉमर्स, एनी वन ऑफ यू, व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ ई बिजनेस? वी कैन डिस्कस दिस बेनिफिट्स फ्रॉम बोथ द पार्टीज साइड्स, बायर एज वेल एज सेलर। तो फर्म के लिए क्या बेनिफिट्स हैं ई बिजनेस के, एनीवन ई कॉमर्स के? जी ओके, इजी टू सेटअप है बिल्कुल, आपको कोई इन्वेस्टमेंट करके कोई शॉप नहीं देखनी कि उसकी एक प्राइम लोकेशन पे मुझे शॉप चाहिए, मुझे शोरूम कोई का इंटीरियर करवाना है, मुझे इतना सामान डालना है, ठीक है। इजी टू सेटअप, लेस इन्वेस्टमेंट, ओके। इंटरेक्शन बिटवीन सेलर एंड बायर सेव्स टाइम, इंटरेक्शन तो रादर नहीं है बेटे, ये लो पर्सनल टच इसका डिसएडवांटेज है, ठीक है, ओके, सेव्स टाइम, ठीक है। और जी फास्ट बाइंग एंड सेलिंग, ओके, सेव्स टाइम, ठीक है। और हाँ, सेव्स मनी उसने कह ही दिया, इन्वेस्टमेंट कम लगेगी। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यस, वर्ल्ड वाइड रीच, इट एक्सपैंड्स मार्केट, साइज ऑफ मार्केट बढ़ जाता है। आपकी शॉप है, आप जलंधर में प्राइम लोकेशन पे ले लो, मॉडल टाउन में ले लो या सेंट्रल टाउन में ले लो, उधम सिंह नगर में ले लो, आप बोलते हो मेरी तो प्राइम लोकेशन पे है, सेंट्रल प्लेस पे है, हर जलंधर का हर जगह से मेरे पास कस्टमर आ सकता है, बट देन जलंधर का ही आएगा ना, तो अमृतसर का आएगा आपके पास ना, लुधियाना का आएगा, जलंधर का ही कस्टमर आएगा। लेकिन जब आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बेच रहे हो बेटे, तो आपकी जो मार्केट का साइज है वो नेशनल इंटरनेशनल हो जाएगा, कस्टमर फ्रॉम एनी पार्ट ऑफ द कंट्री कैन प्लेस ऑर्डर विद यू, इजंट इट? यू माइट बी शॉपिंग फ्रॉम अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, हाउ मेनी ऑफ यू हैव एवर परचेज्ड, और योर फैमिली मेंबर,
have ever purchased? You have purchased, right? Do you know the where is the seller located? जब आप Amazon से shopping करते हो तो Amazon क्या है? Amazon ने खुद नहीं रखा हुआ कुछ भी. Amazon कैसे deal करता है? Sellers, sellers उसको photos भेज देते हैं कि ये हमारा product है, हमने इस price पे बेचना है. Amazon अपनी site पे upload कर देता है, that's it. तो जब आप Amazon के साथ order place करते हो, वो उस particular seller को place कर देता है और वो आपको direct भेज देता है Amazon की packing में, या Amazon को भेज देता है, Amazon आगे पैकिंग करके भेज देता है. आपने कभी देखा वो सेलर कहाँ का है? कहाँ का है? गुजरात साइड के, कभी कर्नाटक का भी हो सकता है, केरला का भी हो सकता है, चाइनीज प्रोडक्ट भी हो सकता है ना. इसका मतलब आपकी जो मार्केट का साइज है ई कॉमर्स में बढ़ जाता है, ठीक है. और वाइड वैरायटी ऑफ गुड्स आर अवेलेबल. ये दिस इज फ्रॉम आईशा फ्रॉम कंज्यूमर्स व्यू पॉइंट. हियर आई एम टॉकिंग अबाउट फ्रॉम फर्म्स व्यू पॉइंट. ठीक है, मैं ऑनलाइन बिजनेस कर रही हूँ, आई एम एंगेज्ड इन ई कॉमर्स, सो व्हाट आर द बेनिफिट्स फॉर मी. ओके, ग्रेजुअली दे विल बी डिक्लाइन इन द कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस. जो कॉस्ट ऑफ ऑपरेशंस हैं वो धीरे धीरे कम होते जाते हैं, ठीक है, इन केस ऑफ ई कॉमर्स. ओके, देन देयर इज वन वेरी इंपॉर्टेंट टेक्निकल पॉइंट है, ध्यान से समझिएगा. इट फैसिलिटेट्स पुल सप्लाई चेन मैनेजमेंट. लिख लो चाहे ये वर्ड, क्योंकि बेटे ये एनसीईआरटी में भी है, तो एनसीईआरटी की कोई भी एक लाइन में से वो क्वेश्चन बना देता है. अभी तो वैसे ही एमसीक्यूज हैं, एमसीक्यू हर लाइन से बन जाते हैं, ठीक है. तो अदरवाइज आल्सो एनसीईआरटी की किसी भी लाइन में से आपको बोर्ड कोई भी क्वेश्चन डाल सकता है. सो इट फैसिलिटेट्स पुल सप्लाई चेन मैनेजमेंट. व्हाट इज अ पुल स्ट्रेटजी बेटे? इट इज रिलेटेड टू जस्ट इन टाइम इन्वेंट्री मैनेजमेंट. जस्ट इन टाइम इन्वेंट्री मैनेजमेंट. इसमें क्या होता है, लेट्स से आपने कोई चीज बाय की. ट्रेडिशनल और ई कॉमर्स में डिफरेंस देखते हैं. आपने एक शॉप खोली, आप उसमें स्टॉक भर के रखोगे, ठीक है, स्टॉक भर के रखोगे और वेट करोगे कि कस्टमर आपके पास आए, आपका स्टॉक एग्जॉस्ट हो. आपका ई बिजनेस है, आप वेट करोगे कस्टमर आपको ऑर्डर प्लेस करे और वो सामान लेके आओ, ऐसे ही करोगे या आप इस तरह से इसकी वाली स्ट्रेटजी अडॉप्ट करोगे? व्हाट स्ट्रेटजी वुड यू अडॉप्ट? वुड यू ब्रिंग द इन्वेंट्री एंड देन वेट फॉर द कस्टमर टू कम, और यू वुड यू वेट फॉर द कस्टमर्स ऑर्डर and then bring inventory? You will wait for the customer's order. So this type of strategy is known as pull supply chain management. This is just in time inventory management. Jab zarurat padi tabhi inventory aapne order kar di, theek hai. So iska matlab isme products सप्लाई चेन में कब एंटर करते हैं? जब कस्टमर की डिमांड उसको जस्टिफाई करती है. प्रोडक्ट्स एंटर इनटू द सप्लाई चेन व्हेन कस्टमर्स डिमांड जस्टिफाई इट. यू डू नॉट यू नो ब्रिंग आउट द गुड्स, कीप अ स्टॉक ऑफ द गुड्स एंड जस्ट वेट फॉर द कस्टमर्स टू डिमांड द गुड. रादर you wait for the customer's demand when it is justified ke ha itne products ka order aa gaya hai, then the products enter into the supply chain. theek hai, isko hum just in time inventory management bhi kehte hain. ab iska kya benefit kya hai? pull supply maine kaha jo e-commerce hai, it facilitates pull supply chain management. बेटे इससे हमारी कॉस्ट सेव होती है. इट लीड्स टू
सेविंग्स ऑफ कॉस्ट, कॉस्ट एडवांटेज होता है इससे, ठीक है. सो दैट्स व्हाई यू मस्ट हैव सीन मेनी पीपल आर नाउ एंटरिंग इनटू ऑनलाइन बिजनेस, ठीक है. सो व्हाट स्ट्रेटजी ही वाज अडॉप्टिंग, द मैन हु इज कंडक्टिंग ऑन ट्रेडिशनल बिजनेस, पुश सप्लाई चेन मैनेजमेंट, वेयर एज ई कॉमर्स फैसिलिटेट्स पुल सप्लाई चेन मैनेजमेंट, ठीक है. क्लियर, एनीवन एनी डाउट? ओके, देन कॉम्पिटिटिव एडवांटेज ओवर कॉम्पिटिटर्स. आप दोनों ने पास आउट किया, दोनों ने बिजनेस, इसने शॉप खोल ली, इसने कहा मेरे पापा ने तो करोड़ों रुपए लगा दिए, मैं तो अच्छी एक शॉप में एसी में डेली बैठा करूंगा, ठीक है. आपने क्या किया, आपने एक स्पेस ले ली, जहां मर्जी ले ली, आपने प्राइम लोकेशन नहीं देखी, आपने 4-5 वर्कर्स का स्टाफ रखा, अपनी वेबसाइट क्रिएट की, ट्रेडर्स के साथ कॉन्टैक्ट किया, ठीक है. और आपका डेली का काम क्या, पोस्ट डालते हो बस, प्रोडक्ट्स डालते हो, और आपका स्टाफ क्या करता है, वो ऑर्डर्स रिसीव करता है, और जो ऑर्डर्स आते हैं उसको सेलर को फोन कर देता है, कॉन्टैक्ट कर लेता है. एट द एंड ऑफ से 2 years और सो, आप देखो आपकी ROI क्या है, आप देखो आपकी ROI क्या. ROI means, what do I mean by ROI? ये कॉमर्स के स्टूडेंट्स को ये टर्म्स पता होनी चाहिए. ROI. हाँ जी श्रेय, क्या कर रहा है बेटे इधर, श्रेय तेरे को पता नहीं चल रहा कौन सा पीरियड चल रहा है, माई गॉड चला गया. एनीवन ROI? हाँ, ROI means return on investment. So, 1 crore rupees लगाया, 1 lakh rupees रिटर्न आई, इसका मतलब 10% ROI है. इसने 10 lakh rupees लगाए, हाँ, हर महीने 20-30 thousand कमा लेते हैं, 30% ROI. गेटिंग माई पॉइंट? सो विच मीन्स जो आपकी कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है ओवर योर कॉम्पिटिटर्स. मोर ओवर आप अपने जब शॉप में कितने सप्लायर्स का सामान रख लोगे, कस्टमर आएगा वो कहेगा अच्छा मेरे को सैमसंग का भी फोन दिखा दो, मेरे को ओप्पो का भी फोन दिखा दो, मेरे को आईफोन भी दिखा दो. वुड यू बी एबल टू कीप द स्टॉक ऑफ होल ऑफ द फोन्स? नो. वेयर एज ही बीइंग इन ई कॉमर्स ही कैन शो द कस्टमर ऑल काइंड्स ऑफ मॉडल्स. हो गया सही या नहीं? ठीक है. तो ऑफकोर्स जिसका ऑनलाइन बिजनेस है, यानी कि जो कि ई कॉमर्स में डील कर रहा है, उसका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज होता है ओवर कॉम्पिटिटर्स. ठीक है. यस मैम, एक्चुअली मैम 25. प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट एंड सपोर्ट बिजनेस प्रोसेसेस इज अनदर एडवांटेज. टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर हो जाती है, ठीक है. इस केस ऑफ बिजनेस में कोई फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स हैं तो आप टाइम मैनेज कर लेते हो. ऐसा नहीं है कि 10 बजे आपकी शॉप बंद हो जानी है, उसके बाद कस्टमर को चाहिए तो आप उसकी डिमांड केटर नहीं कर सकते, राइट. देन स्मॉल फर्म्स को एग्जिस्ट विद बिग फर्म्स. जनरली क्या होता है, अगर ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ बिजनेस में स्मॉल फर्म्स को बहुत टाइम लगता है बिग फर्म्स के साथ को एग्जिस्ट करने में, रादर उनका सर्वाइवल ही बहुत मुश्किल होता है. नई फर्म जो खुल रही है उसका सर्वाइवल बहुत ही मुश्किल है, लेकिन आज के टाइम पे ऑनलाइन बिजनेस में स्मॉल फर्म्स दे को एग्जिस्ट विद बिग फर्म्स. रादर मैंने आई टोल्ड यू दैट डे ओनली Zomato ने अपना IPO निकाला है, बताया था. व्हाट इज IPO? इनिशियल पब्लिक ऑफर. व्हेन अ प्राइवेट कंपनी गोज public, it offers shares to the public. It was oversubscribed by many a times. So how old is Zomato? 4-5 years old it must be. See, it is coexisting with the big firms. ठीक है? So ये benefits हैं e-commerce के. Customer की बात करें तो flexibility मिलती है customer को. Discounts मिलते हैं, ज़्यादा options मिलती हैं, quick delivery of products.